अरे वाह अंकल तो कोल्ड ड्रिंक लाए हैं। चलो यार मैं इसमें से कोल्ड ड्रिंक निकाल लेता हूँ। अरे वाह निकाल ली, पी लेता हूँ। ओए तूने मेरी कोल्ड ड्रिंक क्यों पी ली? ये देख मैं अब की बार ढेर सारी कोल्ड ड्रिंक लाया हूँ, इसे हाथ मत लगाना। ओके चलो यार मैं फिर से चोर बनकर कोल्ड ड्रिंक चुराने जाता हूँ, चुप रहना। चलो। अरे वाह अंकल चले गए। चलो यार मैं कोल्ड ड्रिंक पी लेता हूँ अंकल की। आम नाम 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 नाम। अरे चलो यार मैं स्प्राइट भी पी लेता हूँ। आम नाम नाम नाम। चलो यार ये पेप्सी भी पी लेता हूँ। अरे वाह ये पीने में मजा आ रहा है। अरे वाह मैंने ढेर सारी कोल्ड ड्रिंक चुरा ली, चलो नहीं तो पकड़ा जाऊंगा। अरे यार मैंने तो अंकल की सारी कोल्ड ड्रिंक पी ली। चलो यार ये खाली बोतल ही इसमें डाल देता हूँ। अरे वाह ये डाल दी। अरे वाह ये भी डाल दी। इसे यहाँ रख देता हूँ, रख दिया। अरे मैं कार में आ गया। हाँ हाँ। अरे बाप रे लगता है कुछ गड़बड़ है। अरे बाप रे मेरी कोल्ड ड्रिंक क्यों पी ली? सॉरी।